Hello everyone, this is Dr. Farhat Pathan. Today I am going to explain about BBCR, that is Boger-Bonnihausen's characteristics and repertory. So on what fundamental concepts it is based, what are the methods of repertorization, and in which cases should we use BBCR, that we will see in this video. So BBCR is based on these fundamental concepts. We will see it one by one. First one is the doctrine of complete symptom and concomitants. So as we all know, complete symptom is when symptom has location, sensation, modalities, and if present, a concomitant symptom is. Not in all cases, but in some cases, concomitant symptom is also present. So what is concomitant? It is the symptom which is not related directly to the chief complaint, but they come and go with the complaint. They are the expressions of the individual, and hence they deserve the prime importance. Then second one is the pathological general. So it doesn't mean that we prescribe on pathology. This means that if more than two parts show a similar kind of pathology, it shows the behavior of the whole constitution, which is important to understand the whole individual. For example, dropsy, hemorrhagic tendency, offensiveness, suppuration. तो पैथोलॉजी पैथोलॉजिकल जनरल ये रूब्रिक हम तभी यूज कर सकते हैं जब दो से ज्यादा पार्ट्स में अगर पैथोलॉजी हो, सिमिलर काइंड ऑफ पैथोलॉजी हो, तो ही ये हम यूज कर सकते हैं. अगर अलग अलग पैथोलॉजीज हैं तो हम ये यूज नहीं कर सकते यहाँ पर. बट अकॉर्डिंग टू अवर बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ होम्योपैथी, वी शुड ट्रीट द इंटरनल मैनर, नॉट इट्स एंड रिजल्ट, दैट इज पैथोलॉजी. हम पैथोलॉजी पे प्रिस्क्राइब नहीं करते हैं. सो डॉक्टर बोगर हैज गिवन सम कॉशन पॉइंट्स. सो कॉशन पॉइंट्स क्या क्या है उसमें? फर्स्ट वन इज सिम्टम शुड बी क्लियरली इंटरप्रिटेड फ्रॉम द स्टैंड पॉइंट ऑफ पैथोलॉजी. फोर्स पैथोलॉजिकल जनरल वुड फेल टू प्रोड्यूस एनी रिजल्ट. अगर आपको ये पैथोलॉजिकल जनरल्स अगर यूज करने हैं तो आपको पैथोलॉजी का नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि अगर पैथोलॉजीज जो है वो सिमिलर होनी चाहिए दो से ज़्यादा पार्ट्स में, तो ही वो मेडिसिन हमारी राइट होगी, अदरवाइज हमारी मेडिसिन रॉन्ग हो जाएगी. सेकंड कॉशन इज देर आर वेरी फ्यू रूब्रिक्स इन दिस पैथोलॉजिकल जनरल. थर्ड वन इज द मेडिसिन शुड नॉट बी यूज्ड जस्ट बिकॉज इट कवर्स टू पैथोलॉजी एट टू और मोर पार्ट्स, बट इट शुड एग्री विद द होल पिक्चर. सिर्फ कंडीशन सिर्फ इतनी नहीं है कि दो से ज़्यादा पार्ट्स में सिमिलर पैथोलॉजी होनी चाहिए. जब एक ग्रुप ऑफ मेडिसिन हमारे जब आएगा तो उसमें से हमें मेंटल जनरल, फिजिकल जनरल या फिर कॉन्स्टिट्यूशन, टेम्परामेंट, इससे हमें डिफ्रेंशिएट करके इंडिकेटेड मेडिसिन हमें ढूंढनी होगी. थर्ड वन इज द डॉक्ट्रिन ऑफ कॉजेशन एंड टाइम. सो डॉक्टर बोगन ने कॉजेशन और टाइम को बहुत इंपॉर्टेंस दिया हुआ है. कॉजेशन एंड टाइम फैक्टर्स, बिकॉज अकॉर्डिंग टू हिम दिस कॉजेशन एंड टाइम फैक्टर्स दे आर मोर डेफिनाइट एंड रिलायबल. दैट्स वाई डॉक्टर बोगर इंस्ट्रक्ट्स अ फिजिशियन टू फर्स्ट ट्राई टू एलिसिट द एविडेंट कॉज एंड कोर्स ऑफ द सिकनेस डाउन टू द लेटेस्ट सिम्टम. सो कॉज इट मे बी एक्साइटिंग और एजमेटिक. देन फोर्थ वन इज द क्लिनिकल रूब्रिक्स. क्लिनिकल रूब्रिक्स दे हेल्प द फिजिशियन इन केसेस ऑफ एडवांस पैथोलॉजी. Where picture is not clear, where there are no characteristic symptoms in the case. यहाँ पर इस केस में कुछ भी characteristic symptoms नहीं है, picture clear नहीं है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा advanced है pathology, उन cases में हम clinical rubrics हम use कर सकते हैं. Fifth one is the evaluation of remedies. So this is about the gradation of the remedies. There are four grades in the BBCR. Four grades है. Sixth one is the fever totality. This is the unique contribution of Dr. Bogle. Each stage of fever is followed by each stage जो कि chill, heat, sweat, एक ये stages जो हैं वो बहुत ही अच्छे से explain किए हैं. वो time, उसका aggravation, amelioration और concomitant symptoms सब कुछ बहुत ही अच्छे से इसमें दिया हुआ है fever section में. And they help to repertorize any simple as well as complicated cases of fever. Then सेवन one is the concordances. तो concordances क्या है कि this chapter it deals with the relationship of remedies.
It helps to find out a close running medicine which can be thought of in future follow-up if picture changes. अगर पिक्चर कॉन्कॉर्डेंसेस ये एक चैप्टर है BBCR में जिसमें क्लोजली रनिंग मेडिसिन दिए थे, तो ये फ्यूचर में अगर पिक्चर थोड़ा चेंज हो जाता है तो हम कॉन्कॉर्डेंसेस चैप्टर में जाके देख सकते हैं कि उसकी क्लोज रनिंग मेडिसिन कौन सी है. सेकंड वन इज टू फाइंड आउट अ सेकंड मेडिसिन इफ द फर्स्ट वन डज नॉट मीट द एक्सपेक्टेशन इन गिवन टाइम. जैसे कि एक्यूट केसेस में विद इन फ्यू आवर्स हमें रिजल्ट दिखना चाहिए. इन क्रॉनिक केसेस मे बी 8 days 15 days में कुछ तो चेंजेस दिखने चाहिए, मेंटल लेवल पे या फिजिकल जनरल्स में चेंजेस दिखने चाहिए. बट ये एक गिवन टाइम में अगर हमें कुछ भी चेंजेस अगर नहीं दिख रहे हैं तो फिर हम कॉन्कॉर्डेंसेस चैप्टर में जाके देख सकते हैं कि उसकी कोई क्लोज मेडिसिन हो तो वो भी हम दे सकते हैं ऐसे केस में. Then sometimes a deep acting medicine though indicated should not be given so as to avoid unwanted precipitation of adverse symptoms in those cases. An analog can be found out with the help of this section. कुछ केसेस में जैसे कि जो incurable केसेस होते हैं, incurable केसेस में जहाँ पर पैथोलॉजी बहुत एडवांस्ड हो गई है, वो इरिवर्सिबल है, तो वहाँ पर अब क्योर पॉसिबल नहीं है, तो वहाँ पर हमें पैलिएशन करना होता है. तो अगर हम इन केसेस में बहुत ही डीप एक्टिंग कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन अगर देंगे तो मे बी होम्योपैथिक एग्रवेशन हो सकता है या फिर और कुछ पेशेंट की कंडीशन वर्स हो सकती है. तो हमें उसका ही एनालॉग उससे सिमिलर बट सुपरफिशियली एक्टिंग ऐसी मेडिसिन हमें देखनी होती है. तो हम कॉन्कॉर्डेंसेस में जाकर देख सकते हैं कि उसकी सुपरफिशियल एक्टिंग मेडिसिन कौन सी है और वो हम इन केसेस में दे सकते हैं जस्ट फॉर द पैलिएशन पेन कम करने के लिए एक्सेट्रा. दिस इज़ BBCR और इसमें कॉन्कॉर्डेंसेस चैप्टर है. इसमें सब मेडिसिन अल्फ़ाबेटिकली दिए हुए हैं. एकोनाइट, अगैरिकस, एगनस कैस्टस, ये सब अल्फ़ाबेटिकली दिए हुए हैं. और हर एक मेडिसिन का इसमें माइंड है, लोकेलिटीज, सेंसेशन, ग्लैंड्स, ब्लड सर्कुलेशन एंड फीवर, टाइम, एग्रवेशन और रिलेटेड रेमेडीज, एंटीडोट, इस तरह से दिया हुआ है. तो ये इसके क्लोजली रनिंग एकोनाइट के क्लोजली रनिंग मेडिसिन है ये सब. स्पेशली जैसे फीवर है एकोनाइट का, तो एकोनाइट का जो फीवर है वो किससे सिमिलर है, तो ब्रायोनियम, नक्स वोमिका, ये दो मेडिसिन है, ये 4 marks के लिए है इसमें. तो ये सबसे क्लोज है ब्रायोनिया, नक्स वोमिका, एकोनाइट के. तो ये इस तरह से ये सब कुछ दिए हुए रिलेटेड रेमेडीज एकोनाइट के, बेलाडोना, ब्रायोनिया, पल्साटिला, रस्टॉक्स, सल्फर, फॉस्फोरस, ये 4 marks के लिए, ये सबसे ज़्यादा क्लोज है. फिर उसके बाद आर्सेनिक, कैलकेरिया का, लाइको, नक्सवामी का, सेपिया एक्सेट्रा. नाउ वी विल सी अबाउट द मेथड्स ऑफ रेपर्टराइजेशन. सो इट डिपेंड्स अपॉन व्हाट डेटा वी गेट फ्रॉम पेशेंट, देयरफॉर इट इज द केस व्हिच डिसाइड्स द मेथड टू बी अप्लाइड टू सिलेक्ट द सिमिलिमम, नॉट द फिजिशियन. तो ये हमारे चॉइस पर नहीं है कि हमें कौन सी मेथड अच्छी लगती है या कौन सी यूज़ करनी है. ये डेटा हमें पेशेंट क्या इन्फॉर्मेशन दे रहा है, हमें केस, ये केस पर डिपेंड करता है कि हमें केस में क्या क्या मिल रहा है उसके ऊपर हम मेथड सिलेक्ट करेंगे. सो फर्स्ट वन इज़ द यूजिंग कॉजेटिव मोडालिटीज़ इन द फर्स्ट प्लेस. सो इसमें अगर आप सब देखेंगे तो ये फर्स्ट प्लेस सबसे पहले कॉजिटिव मोडालिटीज़ यू, अगर केस में कॉजिटिव मोडालिटी आपको मिल जाती है तो आप सबसे पहले कॉजिटिव मोडालिटीज़ यूज़ करके केस स्टार्ट कर सकते हैं. तो ये इट्स लाइक अ एलिमिनेटिंग सिम्टम, जैसे हमने केंट से पटरी में देखा एलिमिनेटिंग सिम्टम. सो डॉक्टर बोगर ने कॉजेशन और टाइम को बहुत इम्पोर्टेंस दिया है, प्राइम इम्पोर्टेंस दिया हुआ है. तो यहाँ पर कहीं भी आपको मेंटल सिम्टम्स नहीं दिख रहे हैं इस मेथड्स ऑफ रेपर्टराइजेशन में, बिकॉज डॉक्टर बोगर हैज़ गिवन द मेंटल स्टेट. ही सेज दैट द मेंटल स्टेट शुड बी यूज्ड फॉर फाइनल सिलेक्शन ऑफ द ड्रग. तो उन्होंने ये सबसे पहले ये सब मेथड्स यूज़ किए हैं और इनमें से जो भी ग्रुप ऑफ मेडिसिन हमें मिलेंगे उसे हमें मेंटल, उनके मेंटल सिम्टम्स डिफ्रेंशिएट करके फिर फाइनल सिलेक्शन ऑफ रेमेडी करनी है. सो व्हाट ही सेज अबाउट मेंटल सिम्टम्स, डॉक्टर बोगर सेज द इंटरडिपेंडेंस ऑफ मेंटल एंड फिजिकल स्टेट्स इज सो ग्रेट दैट
We cannot afford it to overlook it entirely. Mind is given adequate importance for selecting a drug. It becomes imperative that the remedy selected is always in agreement with the mind. मतलब पूरी तरह से ऐसा नहीं है कि माइंड को हमें कंसिडर नहीं करना है. माइंड को कंसिडर करना है, लेकिन फाइनल सिलेक्शन ऑफ ड्रग में डॉक्टर बोगर ने उन्हें माइंड को कंसिडर किया है. सो फर्स्ट वन इज यूजिंग कॉजेटिव मोडालिटीज इन द फर्स्ट प्लेस. सो कॉजेटिव मोडालिटीज जो है वो मेंटल हो सकती है, फिजिकल हो सकती है, दैट इज फियर, एक्साइटमेंट या फिर गेटिंग वेट. फिर गेटिंग वेट अगर हम यूज़ कर रहे हैं पॉजिटिव मोडालिटी, तो उसके बाद जो ग्रुप ऑफ मेडिसिन आएंगे उसके बाद हमें डिफ्रेंशिएट करके मेंटल सिम्टम, फिजिकल जनरल डिफरेंस, उससे हम डिफ्रेंशिएट करेंगे और फिर फाइनल सिलेक्शन ऑफ मेडिसिन करेंगे. देन सेकंड वन इज़ यूजिंग मोडालिटीज इन द फर्स्ट प्लेस. अगर किसी केस में पॉजिटिव मोडालिटी नहीं है, लेकिन कोई जनरल मोडालिटी अगर किसी केस में है या फिर पर्टिकुलर मोडालिटीज भी है जो अनकॉमन है, तो हम वो मोडालिटीज सबसे पहले कंसिडर करके फिर बाद में दूसरे मेंटल सिम्टम्स से उसे डिफ्रेंशिएट करेंगे. थर्ड वन इज़ यूजिंग कनकमिटेंट इन द फर्स्ट प्लेस. अभी कनकमिटेंट सभी केस में नहीं मिलता है हमें, लेकिन अगर मिल गया कोई केसेस में तो ये बहुत ही अच्छा सिम्टम है स्टार्ट करने के लिए. तो कनकमिटेंट सिम्टम, फॉर एग्जाम्पल, इफ द पेशेंट इज हैविंग कफ विथ पेन इन शोल्डर. सो कफ का और शोल्डर पेन का कोई रिलेशन नहीं है वैसे, लेकिन अगर पेशेंट को अगर कफ वो खांसी आ रही है और उसके साथ में उसको अगर शोल्डर में पेन होता है, तो ये बहुत ही अच्छा सिम्टम है. इससे हम स्टार्ट कर सकते हैं, एज अ एलिमिनेटिंग सिम्टम भी हम ले सकते हैं. तो इसमें फोर ड्रग्स ही है इस सिम्टम में, कफ विथ पेन इन शोल्डर, चाइना, डिजिटलिस, पल्सटीला और सल्फर. तो अब हमें इन फोर मेडिसिन में से ही वो मेडिसिन होगी अभी हमारी. अब इसमें से ही हमें डिफ्रेंशिएट करना है उसके मेंटल सिम्टम्स, उसका कॉन्स्टिट्यूशन या फिर फिजिकल जनरल्स, ये सब कंसिडर करके हम फाइनल सिलेक्शन ऑफ ड्रग करेंगे. देन फोर्थ वन इज यूजिंग पैथोलॉजिकल जनरल. एज वी ऑल नो, ये पहले ही डिस्कस हो चुका है, पैथोलॉजिकल जनरल हम कब यूज़ करेंगे, जब हमें कोई सिमिलर पैथोलॉजी मिल जाती है दो से ज़्यादा पार्ट्स में. फिफ्थ वन इज़ द यूजिंग डायग्नोस्टिक रूब्रिक्स. सो दिस हेल्प्स मेनली इन फाइंडिंग आउट अ पैलिएटिव ड्रग और ड्रग विच इज सुटेबल इन हेल्पिंग टू ओवरकम द प्रेजेंट क्राइसिस. डायग्नोस्टिक रूब्रिक्स भी हमने डिस्कस किया हुआ है, वो हम कब यूज़ करेंगे, स्पेशली फॉर द पैलिएटिव पर्पज. जो केस में ज़्यादा कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम्स नहीं है, पिक्चर क्लियर नहीं है, वहाँ पर हम डायग्नोस्टिक रूब्रिक्स यूज़ करेंगे. देन फीवर टोटैलिटी भी हमने देखा हुआ है, इट्स वेरी यूजफुल चैप्टर फीवर केसेस में. ये कोई भी सिंपल फीवर हो या कॉम्प्लिकेटेड फीवर हो, हम इसमें से रेपर्टराइज कर सकते हैं. देन सेवन्थ वन इज द यूज ऑफ कॉन्कॉर्डेंस चैप्टर, ये भी हमने डिटेल में देखा है. क्वेश्चन इज, हमें कब यूज़ करना चाहिए BBCR को? सो एज माइंड सेक्शन इज नॉट सो मच एलैबोरेटिव एज इन द केंट्स रेपर्टरी, इफ मेंटल सिम्टम्स आर नॉट प्रोमिनेंट इन द केस एंड इफ वी गेट द क्लियर कॉजेशन एनी जनरल मोडालिटीज, देन वी कैन यूज BBCR. तो एज हमने देखा, केंट्स रेपर्टरी में माइंड सेक्शन बहुत ही एलैबोरेटिव है, और अगर आपके केस में मेंटल सिम्टम्स बहुत ही कैरेक्टरिस्टिक है, तो आप केंट्स रेपर्टरी आप यूज़ कर सकते हैं. तो अब BBCR हम कब यूज़ करेंगे, जब किसी केस में माइंड सिम्टम्स इतने ज़्यादा नहीं है प्रोमिनेंट या फिर कंफ्यूजिंग है, और आपको अगर उस केस में मिल जाता है कॉजेशन मिल जाता है, कोई जनरल मोडालिटी मिल जाती है, तो हम BBCR यूज़ कर सकते हैं. सेकंड इज़ द एग्जैक्ट टाइम ऑफ एग्रोवेशन एंड कनकमिटेंट सिम्टम. अगर आपको कनकमिटेंट मिल जाता है किसी केस में और एग्जैक्ट टाइम का भी बहुत इम्पोर्टेंस है. डॉक्टर बोगर ने टाइम और कॉजेशन को बहुत इम्पोर्टेंस दिया हुआ है. सो एग्जैक्ट टाइम अगर हम मिल जाता है, टाइम ऑफ एग्रवेशन, जैसे कि पेशेंट बोलता है कि पूरे दिन भर उसे कोई तकलीफ नहीं होती और सिर्फ रात को 2-3 बजे ही उसे सिम्टम्स एग्रवेट होते हैं, तो ये बहुत ही अच्छी और ये रिलायबल और बहुत ही डेफिनाइट ये फैक्टर्स होते हैं टाइम के और
और कॉजेशन के. सो ये हम यूज कर सकते हैं. थर्ड वन इज द वेयर नो कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम इज प्रेजेंट. जहाँ पर कोई कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम्स नहीं है, जहाँ पर पैथोलॉजी हो गई है केस में, इरिवर्सिबल पैथोलॉजी है, सिम्टम पिक्चर क्लियर नहीं है, कोई कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम नहीं है, तो वहाँ पर हम ऑफकोर्स पैथोलॉजी, एडवांस पैथोलॉजी हो गई, तो वहाँ पर हम केस को पैलिएट कर सकते हैं. तो पैलिएट करने के लिए भी हम BBCR यूज़ कर सकते हैं. देन फोर्थ वन इज़ द फीवर केसेस. तो किसी भी टाइप का फीवर हो, आप कोई भी फीवर केसेस में, इसमें बहुत ही डिटेल में इस BBCR में फीवर चैप्टर जो है वो दिया हुआ है, हर एक स्टेज और बहुत ही डिटेल में दी हुई है, उसके एग्रवेशन, एमोलरेशन, उसका एग्जैक्ट टाइम कब फीवर आता है और उसके कंकमिटेंट सिम्टम्स. सो इनमें हम वो यूज़ कर सकते हैं. सो आई होप यू लाइक द वीडियो. प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल. थैंक यू.